चलो एक रियलिस्टिक 3D टेरेन मॉडल बनाते हैं। अपने डिजायर्ड ट्रैकिंग रूट या घर के लोकेशन का रिक्वायर्ड एरिया सिलेक्ट कीजिए। मॉडल की सेटिंग्स जैसे बेस, साइज, जेड एग्जैजरेशन सेट करके मॉडल डाउनलोड कर लीजिए। स्लाइसर में इंपोर्ट करके स्लाइस करके प्रिंट कर लीजिए। प्रिंट ओरिएंटेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाई मॉडल्स के लिए फ्लैट प्रिंट, लो मॉडल्स के लिए वर्टिकल प्रिंट्स। वंस प्रिंटेड ऑब्जर्व कीजिए, कुछ मिसिंग है? यस, कलर्स। यू प्रिंट कर लीजिए एंड बैम, इट्स रेडी। Great for gifting, education and decoration. Full tutorial के लिए लिंक